मुझे बहुत भूख लग रही है, लेकिन मेरे पास खाने के पैसे नहीं हैं। मेरे पास सब कुछ है, पैसा भी और ताकत भी। काश मेरे पास भी इतने पैसे होते कि मैं ये केक खरीद सकती। वेटर, मेरे लिए सबसे महंगा खाना ले आओ। मुझे काम चाहिए ताकि मैं अपनी जिंदगी बदल सकूं। तुम जैसे गरीब कभी अमीर नहीं बन सकते। मैं मेहनत करूंगी और एक दिन कामयाब बनूंगी। कोई काम छोटा नहीं होता। मेहनत ही कामयाबी की कंजी है। जिंदगी सिर्फ ऐश करने के लिए है। मुझे सीखना है ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। मुझे काम की क्या जरूरत? मेरे पास पहले ही बहुत पैसा है। मैं एक दिन बड़ा काम करूंगी। ये क्या हो रहा है? ये मेरी नई शुरुआत है। आपकी मेहनत वाकई काबिल तारीफ है। मेरा कारोबार क्यों खत्म हो रहा है? हमारी मेहनत रंग ला रही है। मैं सब कुछ खो चुका हूँ। अब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। काश मैंने अपनी दौलत को संभाल कर रखा होता। मेहनत ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। ये तो वही गरीब बल्ली है। तुम यहाँ कैसे आए? मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था। कोई बात नहीं, इंसान गलतियाँ करते हैं। तुम वाकई बहुत मेहरबान हो। अगर चाहो तो मेरे साथ काम कर सकते हो। मैं मेहनत से काम करूंगा। आज से नई शुरुआत। मेहनत वाकई जरूरी है। कामयाबी सब्र और मेहनत से मिलती है। हम कामयाब हो रहे हैं। मैंने जिंदगी का सबक सीख लिया। हम सब बराबर हैं। जरूरतमंदों की मदद करनी चाहिए। आपकी मदद का शुक्रिया। अब मुझे असल खुशी मिल रही है।
दोस्ती सबसे कीमती चीज है। हमने मिलकर सब कुछ बदल दिया। ये सब मेहनत का नतीजा है। Oh dear. मैं अब दूसरों के लिए जीना चाहता हूँ। यही असल कामयाबी है। आओ मिलकर कुछ अच्छा करें। सिटी में उनकी कंपनी फेमस हो जाती है। हम सब की मेहनत कामयाब हुई। हम भी बड़े होकर कामयाब बनेंगे। तुमने मेरी जिंदगी बदल दी। असल दौलत दिल की होती है। हम सबको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। सबक: मेहनत, आजिज़ी और मेहरबानी इंसान को असल कामयाबी देती है। मुझे बहुत भूख लग रही है, लेकिन मेरे पास खाने के पैसे नहीं हैं। मेरे पास सब कुछ है, पैसा भी और ताकत भी। काश मेरे पास भी इतने पैसे होते कि मैं ये केक खरीद सकती। वेटर, मेरे लिए सबसे महंगा खाना ले आओ। मुझे काम चाहिए ताकि मैं अपनी जिंदगी बदल सकूं। तुम जैसे गरीब कभी अमीर नहीं बन सकते। मैं मेहनत करूंगी और एक दिन कामयाब बनूंगी। कोई काम छोटा नहीं होता। मेहनत ही कामयाबी की कंजी है। जिंदगी सिर्फ ऐश करने के लिए है। मुझे सीखना है ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। मुझे काम की क्या जरूरत? मेरे पास पहले ही बहुत पैसा है। मैं एक दिन बड़ा काम करूंगी। ये क्या हो रहा है? ये मेरी नई शुरुआत है। आपकी मेहनत वाकई काबिल तारीफ है। मेरा कारोबार क्यों खत्म हो रहा है? हमारी मेहनत रंग ला रही है। मैं सब कुछ खो चुका हूँ। अब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। काश मैंने अपनी दौलत को संभाल कर रखा होता। मेहनत ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। ये तो वही गरीब बल्ली है। तुम यहाँ कैसे आए? मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था। कोई बात नहीं, इंसान गलतियाँ करते हैं।
तुम वाकई बहुत मेहरबान हो। अगर चाहो तो मेरे साथ काम कर सकते हो। मैं मेहनत से काम करूंगा। आज से नई शुरुआत। मेहनत वाकई जरूरी है। कामयाबी सब्र और मेहनत से मिलती है। हम कामयाब हो रहे हैं। मैंने जिंदगी का सबक सीख लिया। हम सब बराबर हैं। जरूरतमंदों की मदद करनी चाहिए। आपकी मदद का शुक्रिया। अब मुझे असल खुशी मिल रही है। दोस्ती सबसे कीमती चीज है। हमने मिलकर सब कुछ बदल दिया। ये सब मेहनत का नतीजा है। ओह डियर, मैं अब दूसरों के लिए जीना चाहता हूँ। यही असल कामयाबी है। आओ मिलकर कुछ अच्छा करें। सिटी में उनकी कंपनी फेमस हो जाती है। हम सब की मेहनत कामयाब हुई। हम भी बड़े होकर कामयाब बनेंगे। तुमने मेरी जिंदगी बदल दी। असल दौलत दिल की होती है। हम सबको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। सबक: मेहनत, आजिज़ी और मेहरबानी इंसान को असल कामयाबी देती है।